अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज बाहर बारिश हो रही है तो हम आपको दिखाते हैं बाहर के बारिश के व्यूज़, वो भी अपने घर की टेरेस से। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आएगी। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो एंड तक देखा करें और बाद में कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए दिया करें। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस उन तक बर वक्त पहुँच सकें। तो आप लोगों के तावन का बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारा चैनल देखते रहा करें, हमारी सारी वीडियो देखा करें और हम आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे आने वाले दिनों में। तो लेट्स गो, आपको लेके चलते हैं बाहर बारिश के व्यूज़ दिखाते हैं आप लोगों को लाइव। बारिश हो रही है, हम आपको ये दिखा रहे हैं लाइव बारिश के मनाज़र। नेचुरल व्यूज़ आ रहे हैं। इधर बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं, तकरीबन हर दूसरे दिन बारिश होती है इधर 48 घंटे में। यानी कि एवरेज 48 आवर्स में बाद बारिश ज़रूर होती है। कभी कभी 10-10 दिन, 15-15 दिन लगातार बारिश होती रहती है। ये बोश फैक्ट्री है, बहुत बड़ी फर्म है। बारिश के मनाज़र हैं, रेन हो रही है। आप लोगों को रेन पसंद है? किस किस को रेन पसंद है वो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मुझे तो रेन बहुत पसंद है, रेनी वेदर। I like rainy weather too much. हम अब आपको अपने घर के टेरेस से दिखा रहे हैं, ये एक साइड के मनाज़र। बारिश हो रही है।
बहुत ही प्यारा मौसम है। पकौड़े खाने वाला मौसम है। ये हमारे घर के टेरेस से नज़र है। ये वीडियो बना रहा हूँ मैं घर के टेरेस से। चलो अब दूसरी साइड पे जाकर बनाता हूँ, दूसरी साइड से आप लोगों को दिखाता हूँ। हाँ जी, ये दूसरी साइड है, लेकिन ये मैं विंडो से बना रहा हूँ। टेरेस है, टेरेस पे नहीं जा सकते, बारिश हो रही है। दूर से बना रहे हैं वीडियो। ये मेरे घर के पास चर्च है। ये रेनबो है चर्च की। बहुत ऊँचा, बहुत ऊँचा। बिल्कुल पहाड़ी के ऊपर मेरा घर है। चलो अब दूसरी तरफ से जाकर बनाते हैं। ऊपर वाले फ्लोर से आकर बना रहा हूँ अब, बिल्कुल एंड पे। सो नाज़रीन, आपको कैसा लगा आज का हमारा ये व्लॉग? हमारी आज की वीडियो कैसे लगी आपको? कमेंट्स में अपनी ज़रूर राय दीजिएगा। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आपको आने वाले दिनों में अच्छी अच्छी वीडियो अब तक पहुंच सकें और आप फौरी तौर पे देख सकें। हम आपको हर किस्म की वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे आने वाले दिनों में। हर किस्म की वीडियो, मुख्तलिफ़ जगहों की।
तो नाज़रीन आज के लिए इतना ही। आपसे ज़्यादा चाहते हैं। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।